6:30 बजे का अलार्म लगाया रात को कि मैं 6:30 बजे सुबह उठूंगा और फलाना काम करूंगा। अब 6:30 बजे अलार्म भीख मांग रहा है, अलार्म आपसे भीख मांग रहा है। महाराज कि आप ही ने आदेश दिया ताकि प्रभु को 6:30 बजे जगा दिया जाए। प्रभु क्या करते हैं, मोबाइल में एक फीचर है स्नूज, है ना, भरपूर फायदा उठाते हैं उस फीचर का, क्योंकि जैसे ही घंटी बजती है तुम्हारे दिमाग में क्या आता है कि मैं तो रात को बहुत लेट सोया। मैंने एक किताब 14 बरस पहले पढ़ी थी कि आदमी को 8 घंटे की नींद लेना चाहिए, वो थोड़ा भी साला उसी समय को याद आता है।